हमारे पूज्य आचार्य श्री हमेशा कहा करते थे कि हमने लंबी रेसें तो बहुत लगाई, लेकिन स्लो रेस का कंपटीशन जीतना कठिन है। जो जितनी धीमी साइकिल चलाएगा वो फर्स्ट आएगा। पैर जमीन में लगना नहीं चाहिए। तेज साइकिल में ज़्यादा कठिनाई नहीं है, लेकिन स्लो करते जाओ, जितनी स्लो होगी पैर जमीन पर रखना नहीं है, स्लो साइकिल चलाना। कितनी बढ़िया पंक्ति है कि अभी हमें और धीमी चाल करना है, क्योंकि अभी खुद के पैरों की आवाज़ सुनाई दे रही। ये है शुद्ध समय सा। अभी हम बाहर से तो छूट चुके हैं, लेकिन अभी हम अंदर द्वंद्वों में अभी उलझे हुए। अभी हम द्रव्य गुण पर्यायों में उलझे हुए हैं। हम व्यवहार निश्चय के चक्कर में पड़े हुए हैं कि व्यवहार से यह है, निश्चय से ये है, ये गुण है, ये द्रव्य है, पर्याय है। हम उस महासत्ता को स्वीकार नहीं कर पा रहे हैं जहाँ अपने पैरों की आवाज़ ही नहीं, अपने पैर भी स्थित हो जाते। जिसे हमारे कुंद को अमृत चंद सूर्य महाराज ने टंकोत कीड़े ज्ञायक पिंड स्वरूप कहा। टंकोत परम पारनामिक भाव की दशा कही। टंकोत एक ज्ञायक पिंड स्वरूप, यानी टाँकी से उखेरी हुई लाइन ना मिटाई जा सकती है ना हटाई जा सकती है। टंकोत कीड़ ऐसे ही अपने आप में स्थिर हो जाना कि अपने पैरों की आवाज़ भी ना आए कि मैं कौन हूँ, ये भी आवाज़ नहीं। ये भी बहुत बड़ी आवाज़ है, मैं कौन हूँ, मैं जीव हूँ, ये भी आवाज़। मैं शुद्ध हूँ, पूज्यवर अमृत चंद सूर्य महाराज ने कलसा के अंदर लिखा, मैं शुद्ध हूँ, यह भी तेरा पक्षपात है। मैं शुद्ध हूँ, ये भी तेरा पक्षपात है। मैं अशुद्ध हूँ, ये भी तेरा पक्षपात है। मैं संसारी हूँ, ये भी मेरा तेरा पक्षपात है। मैं मोक्षार्थी हूँ, ये भी पक्षपात है। मैं जीव हूँ, ये भी तेरा पक्षपात है। तू मात जीव अजीब की भेद की कल्पनाओं से ऊपर उठता, भेद अभेद की कल्पनाओं से ऊपर उठ करके मात मैं एक सत स्वरूपी हूँ, उस सत स्वरूप में ही जब स्थित हो जाता है, उस समय आवाज आती है। वही मिश्रीलाल जी की कविता, अपने ही अर्थी के सामने गाता चल, अरहंत नाम सत्य है, सिद्ध नाम सत्य है। अर्थी मेरी ही मेरे कंधों पर जा रही, मेरी अर्थी मेरे कंधों पर जा रही है, और फिर भी हम जीवित हैं और हम मरे हुए हैं। और जीवित और मरण की रेखा से ऊपर हम उठ जाएं, ना हम जीवित हैं और ना हम मरे हुए। अपने आप को जीवित मानना भी अपने पक्षाप है। अभी हमें अपने पैरों की आवाज़ सुनाई दे रही है, क्योंकि मुझे अनुभव में आ रहा है कि मैं जिंदा हूँ, मैं जीवित हूँ। ये भी अनुभूति में नहीं आना चाहिए, तो फिर मर गया हूँ, ये भी अनुभव में नहीं आ। जीने और मरने की अनुभूति से परे मैं जीवित हूँ, ये तो विकल्प है। मैं मर गया हूँ, ये भी विकल्प है। जीना और मरना तो ये पर्यायों का काम है। ना मैं जिंदा हूँ, ना मैं मरा हूँ, मैं तो मात हूँ, बस ऐसे है।